भारत सरकार बीते एक वर्ष से बैंकॉक सहित पूरे विश्व में कार्यक्रम आयोजित कर रही है। गुरु नानक देव जी सिर्फ भारत के सिर्फ सिख पंथ के ही नहीं थे, बल्कि उनके विचार पूरी दुनिया, पूरी मानवता की धरोहर है। और हम भारतीयों की ये विशेष जिम्मेदारी है कि अपनी विरासत का लाभ पूरी दुनिया को दें। हमारा प्रयास है कि दुनिया भर में सिख पंथ से जुड़े साथियों को अपनी आस्था के केंद्रों से जुड़ने में आसानी हो। साथियों, आपको इस बात की जानकारी होगी कि कुछ दिनों बाद करतारपुर साहिब से भी अब सीधी कनेक्टिविटी सुनिश्चित होने वाली है। 9 नवंबर को करतारपुर कॉरिडोर खुलने के बाद अब भारत से श्रद्धालु सीधे करतारपुर साहिब जा सकेंगे। मैं आपसे भी आग्रह करूंगा कि अधिक से अधिक संख्या में सब परिवार भारत आए और गुरु नानक देव जी की धरोहर का खुद अनुभव करें। साथियों, भारत में भगवान बुद्ध से जुड़े तीर्थ स्थलों का आकर्षण और बढ़ाने के लिए भी सरकार निरंतर कार्य कर रही है। लद्दाख से लेकर बौद्ध गया, सोमनाथ से सांची तक जहां जहां भगवान बुद्ध के स्थान है, उनकी कनेक्टिविटी के लिए अभूतपूर्व प्रयास किए जा रहे हैं। ऐसे स्थानों को बुद्ध सर्किट के रूप में डेवलप किया जा रहा है। Fall back to safe zone. वहां आधुनिक सुविधाओं का निर्माण किया गया है। मुझे विश्वास है कि जब आप सभी थाईलैंड के अपने मित्रों के साथ वहां जाएंगे तो एक अभूतपूर्व अनुभव आपको मिलेगा। साथियों, हमारे प्राचीन ट्रेड रिलेशंस में टेक्सटाइल की अहम भूमिका रही है। अब टूरिज्म इस कड़ी को और मजबूत कर रहा है। थाईलैंड सहित इस पूरे आसियान रीजन के भारत अब आकर्षक डेस्टिनेशन बनकर के उभर रहा है। बीते 4 साल में भारत ने ट्रैवल और टूरिज्म के ग्लोबल इंडेक्स में 18 रैंक का जंप लिया। आने वाले समय में टूरिज्म के ये संबंध और मजबूत होने वाले हैं। हमने अपने हेरिटेज और मेडिकल टूरिज्म से जुड़ी सुविधाओं को और मजबूत किया है। इतना ही नहीं, टूरिज्म के लिए कनेक्टिविटी के इंफ्रास्ट्रक्चर में भी अभूतपूर्व काम किया गया है। साथियों, मैंने इस बात का जिक्र किया कि मैं आसियान भारत और उससे जुड़ी मुलाकातों के लिए यहां आया हूं। दरअसल आसियान देशों के साथ अपने संबंधों को बढ़ावा देना हमारी सरकार की विदेश नीति की प्राथमिकताओं में से एक महत्वपूर्ण है। और इसके लिए हमने इस पॉलिसी को विशेष महत्व दिया। पिछले साल भारत आसियान डायलॉग पार्टनरशिप की सिल्वर जुबिली थी। इस अवसर पर पहली बार ऐसा हुआ कि सभी 10 आसियान देशों के शीर्ष नेता एक साथ भारत में कमेमोरेटिव समिट के लिए आए और उन्होंने
26 जनवरी को हमारे रिपब्लिक डे में भाग लेकर हमारा मान बढ़ाया। भाइयों बहनों, ये केवल डिप्लोमेटिक इवेंट नहीं था। आसियान के साथ भारत की साझा संस्कृति की छटा सिर्फ रिपब्लिक डे परेड में राजपथ पर नहीं, भारत के कोने कोने में पहुंची। साथियों, फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर हो या फिर डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर, आज भारत की वर्ल्ड क्लास सुविधाओं का विस्तार हम थाईलैंड और दूसरे आसियान देशों को जोड़ने में भी कर रहे हैं। एयर हो, सी हो या फिर रोड कनेक्टिविटी, भारत और थाईलैंड बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। आज हर हफ्ते करीब 300 फ्लाइट दोनों देशों के बीच चल रही है। भारत के 18 डेस्टिनेशन आज थाईलैंड से सीधे कनेक्टेड है। आज स्थिति ये है कि दोनों देशों के किसी भी दो डेस्टिनेशन के बीच एवरेज फ्लाइट टाइम 2 घंटे से 4 घंटे तक का ही है। ये तो ऐसा ही है जैसे आप भारत में ही 2 जगह के बीच फ्लाई कर रहे हो। मेरी पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी, मेरा संसदीय क्षेत्र दुनिया की सबसे प्राचीन नगरी काशी से जो सीधी फ्लाइट बैंकॉक के लिए इस साल शुरू हुई है, वो भी बहुत पॉपुलर हो चुकी है। इससे हमारी प्राचीन संस्कृतियों का जुड़ाव और मजबूत हुआ है और बहुत बड़ी मात्रा में बुद्धिस्ट टूरिस्ट सारनाथ जो जाना चाहते हैं वो काशी आते हैं। हमारा फोकस भारत के नॉर्थ ईस्ट को थाईलैंड से जोड़ने का। नॉर्थ ईस्ट इंडिया को हम साउथ ईस्ट एशिया के गेटवे के तौर पर डेवलप कर रहे हैं। भारत का ये हिस्सा हमारी ईस्ट पॉलिसी और थाईलैंड की एक्ट वेस्ट पॉलिसी दोनों को ताकत देगी। इस फरवरी में बैंकॉक में भारत के बाहर पहला नॉर्थ ईस्ट इंडिया फेस्टिवल मनाने के पीछे भी यही कल्पना थी।